अच्छा लग रहा है। 2 सेट इधर बज रहा है। देख सकते हैं आप लोग कितना क्रोध है और बर्मन म्यूजिक का साउंड में बज रहा है। तो चलिए सुनते हैं। बहुत लोग कहते हैं एडीएम सॉन्ग नहीं बजाता, चलिए सामने सुनते हैं कैसा लगता है सुनने में बर्मन म्यूजिक का सेटअप में। अरे मेरी जान है राधा, ओ गॉड क्या लाइटिंग है। से रॉय रीमिक्स सालगोली से। सालगोली से।
सुने सेटअप और वो अपने बारे मतलब रिस्पॉन्स बताएं कैसा लगा सुनने में। तो आप लोग बस वीडियो में वॉच कीजिए और सुनिए कैसा बोल रहे हैं। बताइए भैया कैसा लगा। बोलो। हाँ बोलिए बोलिए। बहुत अच्छा लग रहा है। 2 सेट इधर बज रहा है, उधर डीजे सर्जन बज रहा है, इधर बर्मन बज रहा है। दोनों का स्पेसिफिक अलग चीज़ है। एक का बेस क्वालिटी अच्छा है, एक का साउंड क्वालिटी अच्छा है। हाँ। इधर बर्मन का जो है बेस क्वालिटी बहुत अच्छा है। वो वेस्ट बंगाल का किंग है। हाँ। सार्जेंट इधर वेस्ट बंगाल में नहीं टिकेगा। इधर बर्मन बेस्ट है और उधर सार्जेंट उसका साउंड क्वालिटी है बट बेस क्वालिटी अच्छा नहीं है। वो वेस्ट बंगाल में नहीं टिक पाएगा। वो हरिद्वार जाएगा, कुछ भी जाएगा, अगर सेम स्पीकर लेके बर्मन है, पावर है, जिससे भी टकरेगा वो हार जाएगा। ओके तो ठीक है दोस्तों, आप लोग सुने यहाँ के भैया लोग जो है क्या बोले रिस्पांस के बारे में। ठीक है तो चलते हैं अगले वीडियो में। तो अभी हम लोग चाह रहे हैं अपने रूम। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं फिर से।